अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल गोट फार्मिंग टिप्स। आज एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर है। और वीडियो का जो टॉपिक है वो हमारे एक भाई हैं, सब्सक्राइबर भी हैं, बहुत प्यार वाले भाई मोहम्मद सागर साहिब समड़ियाल सियालकोट से उनका ताल्लुक़ है। उन्होंने जो है मैसेज किया था कि बकरा ठंडा करने का तरीका बताएं कि बकरा ठंडा हम कैसे कर सकते हैं, क्योंकि जब सीज़न ख़त्म हो जाता है तो बकरियों को फिर बहुत ज़्यादा तंग करते हैं बकरे। तो सारा फिर इसके बारे में इंशाल्लाह आपको बताएंगे कि आप बकरे को देसी तरीके से कैसे ठंडा कर सकते हैं, और अगर मेडिसिन के ज़रिए करना हो तो वो आप क्या इस्तेमाल कर सकते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले तमाम जितने भी न्यू व्यूवर्स आए हैं चैनल पे, तमाम से रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अच्छी लगी इसको लाइक ज़रूर करें। इशरात भाई, क्या हाल है? ठीक है आप? अल्हम्दुलिल्लाह उस्मान भाई, आप ठीक है? जी अल्लाह का शुक्र। इशरात भाई, आज का जो टॉपिक है वो भाई सागर साहब आपके शागिर्द ख़ास भी हैं और उन्होंने आपको उस्ताद माना हुआ है। तो उनके मैसेज पे है कि बकरे को ठंडा कैसे करना है हमने, क्योंकि वो उन्होंने बकरी वगैरह क्रॉस करवा ली हुई हैं, तो अब वो चाहते हैं कि तंग करता है बकरा, तो इसको ठंडा करना चाह रहे हैं। तो अगर इसके अलावा भी जिसके भी ये प्रॉब्लम आ रहा है तो वो क्या इसका तरीका कर सकता है, देसी तरीके से क्या, और मेडिसिन से क्या कर सकते हैं। और जो ईद के लिए बाद का लोग कर रहे होते हैं कि ईद पे हम उन्हें सेल करने होते हैं, तो बकरा ठंडा होगा तभी खुराक जो है वो सही से उसका फ़ायदा रिजल्ट आएगा। तो उसका तरीकाकार हम क्या करेंगे? उस्मान भाई, सबसे पहले तो नवाजिश है सागर भाई की सागर भाई की। कि उन्होंने इस काबिल समझा। हम तो खुद अभी सीख रहे हैं, ठीक है जी। ये एक इल्म का खजाना है, लेकिन इसमें कोई भी बंदा उस्ताद नहीं होता। एक चीज़ तो ये है शायद भाई कि फिर भी जो बंदा किसी को अगर मानता है या कुछ अपना सीनियर समझ लेता है, समझ ले, कुछ ना कुछ उसको गाइडलाइन मिलती है, उसको फ़ायदा हो रहा है, वैसे तो ये भी एक बड़ी बात है। लेकिन आजकल हर बंदा उस्ताद बन रहा है, सही बात है। ऐसी दूसरे को समझते कुछ नहीं, बेशक कुछ आता है खुद या नहीं आता, लेकिन दूसरे को समझता है ये एवं ही है, मैं ही सारा कुछ। सही बात है। ऐसी तो अगर किसी को कुछ समझ लेना और उसके मुताबिक जो है फॉलो करना और काम करना, तो इंशाल्लाह इसमें मेरा ख्याल है काफ़ी ज़्यादा बंदा। हाँ जी जी, मेन यही होती है उस्मान भाई कि जो हम वो चीज़ बताते हैं जो हम अपने फार्म पे पहले यूज कर लेते हैं, हमें रिजल्ट कर चुके हैं। बिल्कुल। तो उसका फिर अगले बंदे को भी रिजल्ट मिलता है, जाहिर बात है, क्योंकि हमने प्रैक्टिकल किया होता है। जी जी बिल्कुल। अच्छा, हम आते हैं टॉपिक की तरफ। तो भाई का ये सवाल था कि आप बकरों को ठंडा करने का तरीका। अच्छा, अगर तो बकरा आपने वैसे नॉर्मली ठंडा करना है कि जी अभी ब्रीडर बकरा है, तो अभी फिलहाल बकरियां क्रॉस नहीं करवानी, हीट ज्यादा है, तो फिर आपने करना क्या है कि आधा किलो ले लेना है आपने दही, और उसमें कम से कम 50 ml, जो 50 cc कहते हैं, उसमें सरसों का तेल, अगर बड़ा बकरा है, सही, ठीक है जी। तो जो कोई 50-60 kg के करीब हो बकरा जिंदा वजन के हिसाब से, उसकी डोज बता रहा हूँ। और अगर कम है तो उसका फिर उसके हिसाब से डोज ऑयल कम कर ले। ठीक है। अच्छा, ये आपने डेली का देना शुरू कर देना है, सही, ठीक है जी। टाइम रख ले, थोड़ा सा टाइम रख ले। और उसका जो वंडा है उसमें जो गंदम की मिकदार है या तो कम कर ले या बिल्कुल खत्म कर दें। और अगर वंडा जैसे हम गोश्त वाला वंडा दे रहे होते हैं या खुद बनाया हुआ वंडा, खुद बनाया देते हैं, उसमें भी गर्म चीजें जो है वो खत्म कर लें और उसमें जौ ऐड कर सकते हैं। ठीक है। अच्छा, एक तो तरीका ये हो गया कि आपने ये कम से कम कोई 7 दिन 8 दिन 10 दिन 15 दिन दें, ठीक है। देखें बकरा आपका नॉर्मल हो रहा है तो ठीक है जी। अगर नहीं हो रहा तो फिर आपने क्या करना है कि देसी तरीका ये हो जाता है कि वो कपूर की अक्सर आपको टिक्कियां मिल जाएंगी, पंसार से मिल जाती। वो 2 से 4 टिक्कियां जो है ना 50 सीसी तेल में आपने मिक्स करके वो पिला देना है। मैं उसको क्रश कर ब्रीक करके, हाँ जी, वो पिला देना है। इससे भी जानवर आपका ना वो भी एक दफे पिलाना पड़ेगा या वो तकरीबन 2-3 दफा पिलाना पड़ेगा, उससे वो तकरीबन काफी हद तक रिजल्ट मिल जाते हैं। ठीक है। पहले कोशिश करें कि आपको दही तेल से मिल जाए तो बेहतर है। वो उसका फायदा भी, क्योंकि दही जो है ये भी एक अच्छी चीज है। और अपनी जो वनडे में से गर्म खुराक को निकाल दें, गंदम को खास तौर पे बंद कर दें। सही, ठीक है। जानवर आपका मुद्दल होना शुरू हो जाए। गंदम बिल्कुल ना दें, मतलब जब तक आप चाह रहे हैं कि ठंडा हो जाए। अगर इससे भी नहीं हो रहा तो फिर आप वो जो कपूर वाला नुस्खा कर लें, कपूर सरसों के तेल में डाल। हाँ जी, ठीक है। अच्छा, अगर इससे भी नहीं हो रहा तो फिर आप अगर कुर्बानी के लिए पाल रहे हैं जानवर तो फिर तो उसे खस्सी करवा दें, क्योंकि फिर तो कुर्बानी पे हमें सेल ही करना है। हाँ जी, तो बेहतर है उसको खस्सी ही करवा दें। अगर आपका ब्रीडर बकरा है फिर भी आपने यही चीजें करनी है, यही प्रोटोकॉल करनी है, इंजेक्शन नहीं लगाना। सही।
जी शराब भाई, इसमें बात का तो ये भी होता है कि बकरे खस्सी होते हैं जो ईद पे ख़ास तौर पे, लेकिन वो भी जो है वो तंग करने से हटते नहीं है बकरियों को, ख़ास और इतनी हीट पे होते हैं, और जब हीट पे रहेंगे तो ग्रोथ नहीं होगी अच्छी। तो उनका क्या हम करें, उनको भी यही दे सकते हैं? उस्मान भी उनको तेल शेल दें। वैसे तो जो खसी बकरा होता है ना, वो वैसे ही हीट कर रहा होता है, उसका उसको नुकसान नहीं होता। सही। अगर वो खुराक खा रहा है, वो उसका कोई उसका नुकसान उसका नहीं कोई नुकसान है, नहीं है। वैसे ही वो वो अपना एक समझे कि उसकी जो वैसे ही मस्तियाँ कर रहा होता है, मस्तियां कर रहा है, उसमें लेकिन उनको नुकसान नहीं फितरत है। है। ठीक है, फितरत में शामिल है वो। तो इसके अलावा शायद अगर यही सारी चीज़ें अफेक्ट नहीं कर रही, फिर हम मेडिसिन की तरफ आएँ तो मेडिसिन क्या हम देंगे? अच्छा उस्मान भाई, मेडिसिन पे जो डिस्कस हम करने लगे थे जी कि किसी के पास अगर ब्रीडर बकरा है, जी जी। तो फिर आपने वो इंजेक्शन अपने ब्रीडर बकरे को कभी नहीं लगाना। नहीं लगाना। नहीं लगाना, ठीक है। उसका आपको नुकसान क्या हो सकता है? जी। ठीक है, वो बकरा आइंदा के लिए ब्रीडिंग करने के लिए काबिल नहीं रहेगा, अनफर्टाइल हो सकता है। अनफर्टाइल होगा। ठीक है, इस तरह के प्रॉब्लम उसको आएंगे। और बास टाइम ब्रीडर बकरी का आप देखेंगे कि उसकी ग्रोथ कम हो जाएगी उस इंजेक्शन की वजह उस इंजेक्शन की वजह से। तो बकरा आपका ठंडा हो जाएगा, ठीक है, लेकिन ये है कि वो बाद में नुकसान भी कर सकता कर है। सकता है। तो वो इंजेक्शन, उसका नाम होता है फार्मिला। फर्मिला, ये इंसानों में भी हाँ इस्तेमाल जी, हो रहा है? इंसानों फीमेल्स में भी ये इस्तेमाल होता है। ठीक है ठीक जी। है। तो ये आप दो अम्प्यूल जो है ना, वो एक जानवर को लगा दें एक टाइम पे ही। एक टाइम पे, तो उससे ही काफी अच्छा रिजल्ट मिल जाएगा। अगर नहीं मिलता तो फिर अगले दिन फिर लगा दें लेकिन बस। ये इरशाद भाई ने जो भी बात की है कि आपने जो आपका कन्फर्म ब्रीडर है जिससे आप ब्रीड ले रहे हैं, तो उसको ना लगाएं, तो बेहतर है कि अवॉइड ही करें इस चीज़ से। बेहतर है उसको देसी टोटकों से ही करें, तो इंजेक्शन ना लगाएं। अगर आप चाहते हैं कि मैंने ये सेल करना है बाद में, या इसको ऐसे ही खसी भी नहीं कराना, वैसे ही सेल कर देना है, ईद के लिए सेल करना है, तो फिर बेशक आप ये लगा सकते हैं, कोई मसला नहीं, क्योंकि आपने कौन सा ब्रीड लेनी है। तो वो जो इंजेक्शन शायद में बताया भी फार्मिला के नाम से, उसकी फ़ोटो भी आपको स्क्रीन पे मिलेगी, तो वो आप एक ही टाइम पे लगा सकते हैं। शायद भी इसकी डोज रिपीट करनी है हमने या नहीं? उस्मान भाई, अगर जरूरत पड़े तो मोस्टली करने की जरूरत नहीं पड़ती, एक ही दफ़ा ही एक ही दफा लगाना पड़ता इसका असर कब तक है, रहता कम है? से कम 6 माह। 6 माह, मतलब आपको दोबारा ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, जरूरत ही नहीं पड़ेगी। मगर आपका जो है ठंडा ही रहेगा। हाँ जी। ठीक हो गया। तो ये सारी चीज़ें सागर भाई आपने नोट कर ली होंगी। तो आप जो है, क्योंकि अगर आप क्योंकि फार्मिंग कर रहे हैं, आपके पास काफ़ी माशाल्लाह बकरियाँ भी हैं, तो आप जो आपने बकरा ठंडा करना है, तो उसको आप देसी तरीक़ों से ही करें, इंजेक्शन ना लगाएं। तो जिन भाई को ये अगर इंजेक्शन की ज़रूरत है तो वो भी लगा सकते हैं, लेकिन उसका आपको सारा क्लियर बता दिया कि इसका साइड इफ़ेक्ट भी हो सकता है ज़रूर। तो इंशाल्लाह एक नए टॉपिक के साथ फिर मुलाकात होगी। मुझे और शिराज भाई को इजाज़त दें, और जितने भी न्यू व्यूअर्स आए हैं चैनल पे, तमाम से रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और वीडियो अच्छी लगी इसको लाइक ज़रूर करें, और बेल आइकन पर प्रेस कर दे करें, ताकि आपको तमाम वीडियोज़ का नोटिफिकेशन इन टाइम मिलता रहे। तो एक नए टॉपिक के साथ दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए मुझे और शिराज भाई को इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।